पार्वती जी को संदेह हो गया भगवान श्री राम के चरित्र के ऊपर। तो अनंगनाती से पूछने लगी, शिव जी से पूछने लगी, प्रभु जी मुनि परमार्थवादी कहे राम कह ब्रह्मा अनादि शेष शारदा वेद पुराना सकल करी रघुपति गुण गाना तुम पुण्य राम राम दिन राती सादर जपू अनंग अराती सादर जपू अनंग अराती राम सो अवध नरपति सुत सोई कि अज अगुण अलख गति कोई। क्या वो राम वही है जो अवध के राजा दशरथ के बेटे कौशल्या के बेटे हैं, या कोई दूसरी गति के राम हैं? तो प्रभु मुझे इस मोह से दूर करो। तो कैसे बताया, प्रभु जी मुनि परमार्थवादी कहे राम कह ब्रह्मा अनादि शेष शारदा वेद पुराना सकल करी रघुपति गुण गाना तुम पुनि राम राम दिन राती सादर जपू अनंग अराती राम सो अवध नरपति सुत सोई कि अज अगुण अलख गति कोई। जो नरपत ने तो ब्रह्मा किमी, यदि राजा का बेटा है तो ब्रह्मा कैसे हो गया? जो नरपत ने तो ब्रह्मा किमी नारी विरह मति भोरी देखी चरित महिमा सुनत भ्रमित बुद्धि अति मोरी। जो अन्य व्यापक विभू को कहो नाथ बुझाई मोई सोऊ अग जानी रीस उर जनी धरहु जे विधि मोह मिटे सो ही करहु। हे नाथ, मुझे मूर्ख जानकर नारी जानकर क्रोध मत करना, और जिस तरह से मेरा मोह मिट जाए हे प्रभु वैसे ही करो। तो बोलिए जय जय श्री राम, हर हर महादेव।